इस वक्त ऑफ रोड से ये गाड़ियाँ हमारी जो फ्लड अफेक्टेड लोगों के लिए, ये देख रहे हैं आप, ये पहली गाड़ी बड़ी मुश्किल से मरहला पार करके गई और अब ये दूसरी गाड़ी इस वक्त पानी के बिल्कुल अंदर के अंदर है, लेकिन इंशाल्लाह बखैरियत ये बाहर निकल आएगी। इस तरह के जो मुश्किल गुजार मराहिल हैं उनसे गुजारते हुए हम यहाँ पर पहुँच रहे हैं। आप ये देखिए, ये भी यहाँ से निकली और ये पुल जो बिल्कुल टूटा हुआ है, जिसकी वजह से हमें ये मुश्किल दुश्वार गुजार रास्ता अख्तियार करना पड़ रहा है।